आर्मी डॉग सेंटर ट्रेस आउट। जदीद टेक्नोलॉजी के दौर में अब भी दुनिया भर में आप देखें तो वो जो एक सलाहियत है सूंघने और जानने की, इस हवाले से कुत्ते बहुत आगे हैं। जी हाँ, आर्मी डॉग सेंटर के तरबियत याफ्ता और बासलाहियत खोजी कुत्तों की सहूलत 24 घंटे मौजूद है। किसी भी हंगामी सूरत हाल, चोरी, डकैती या कत्ल हो जाने